सबके यहाँ पुदीना चटनी अलग तरीके से बनती है, तो लेट मी शो यू हाउ आई मेक इट। धनिया पत्ता दोगुना ऐड करेंगे पुदीने की पत्ते से। आज हम बनाएंगे पुदीने और धनिया की चटनी, जो कि थोड़ी तीखी और थोड़ी खट्टी होगी। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा दही ऐड कर सकते हैं।